आई एम स्टिल स्टडिंग एंड यू नो आई एम प्रैक्टिसिंग, सो वॉट एवर नॉलेज आई हैव हाँ आई वुड लाइक टू शेयर इट विथ यू. सो बेसिकली वी ऑल नो दैट यू नो वी हैव दिस अफोरिज्म लिव इन वेयर इट स्पीक्स अबाउट द डीरेंज्ड वाइटल फोर्स. वेन एवर द वाइटल फोर्स गेट्स डीरेंज्ड एंड यू नो द होल प्रोसेस इन आर बॉडी, द मेंटल एंड द फिजिकल स्टेट इट गेट्स डिस्टर्ब, राइट? एंड that abnormal state possesses in our body with you know in different forms of sensations or altered function in the body, isn't it? So when we study about this, or when so that different state which arises in the healthy human being when he's diseased, that state to study is very important as a homeopath, I feel, because we give medicines to a person as a whole, which individualizes the person, right? And we have to give a simile, isn't it? So what we tend to find is the more striking, the more singular, or you know, the most characteristic symptoms of that individual, which makes him different from other individuals, right? So we also Spam. have seen that there's this grand generalization where you know that what is true to part is true to the whole. We have studied this. So ये जब हम लोग implement करते हैं हमारे case में, while taking the case and while you know understanding the case, when you implement this, then we can understand the mind and body aspect very well, is what I feel. So kingdom differentiation is something which you know I feel makes us simpler to understand materia medica also, like different plants, animal and mineral remedies what we have in our homeopathy. There are more than 3,000 remedies of course, and we cannot study each and every remedy, or we cannot natramur kitna bhi time tum padho, but whenever a patient, for example, A comes to us, obviously we don't know something about the natramur which he tells us, right? So एग्जैक्टली every मैम, patient एग्जैक्टली possess natramur differently. We should not be fixed कि बाबा हाँ नैट्रम्यूर के ये दो चार पॉइंट्स है जो हम लोग को पता है, एंड ही क्रेव फॉर द सॉल्ट, यस वी हैव टू गिव हिम नैट्रम्यूर. दिस इज मैम, लाइक टू स्टडी, दिस इज वेरी ओके, बट टू अगेन इम्प्लीमेंट और गिव अप सिमिलिम, इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट. सो इन सच केसेस व्हाट वी यू नो दिस किंगडम डिफरेंशिएशन अगेन प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल, इज व्हाट आई फील. ओवर हियर वी कैन अंडरस्टैंड द पेशेंट ऑल्सो, एंड वी कैन अंडरस्टैंड मटीरिया मेडिक ऑल्सो वेरी वेल, एग्जैक्टली राइट? सो वेन वी टेक अ केस, for say for example a chronic case, whatever a patient comes to us for, अगर हम लोग को पता है कि yes, now obviously the patient should be according to the patient and not according to the doctor, right? हम लोग को जो सुनना है वो ही नेवर, नहीं सुनना है patient से. लेट हिम स्पीक, लेट यस हिम मैम, गो ऑन, लेट हिम टेल अस कि मैं ये रेमेडी हूँ एंड प्लीज मेरे को ये रेमेडी यस दे मैम, दो. So even Dr. Rajan Sankaran, he says that, you know, we have so far used symptoms as the only and the utmost guide to give the remedy. But ये सारे जो रेमेडीज है ना, उनका सोर्स भी कुछ कहता है ना, राइट? द नैटरम रेमेडीज और द मिनरल रेमेडीज और द एनिमल रेमेडीज, फॉर एग्जाम्पल लैकेसिस या फिर ऑल द स्नेक्स, दे टॉक अबाउट द सोर्स ऑल्सो समथिंग, राइट? So that यस मैम, basic nature of the animal, that basic nature of plant and the mineral is very important to for us to you know differentiate whether that person belongs to which. अभी ये process भी बहुत बड़ा है. Obviously any patient comes to us won't directly tell you कि मैं animal हूँ, मेरे को animal remedy चाहिए, या फिर you नो know it is all one versus the another, me versus you, no. He doesn't tell us this. He will start कि हाँ डॉक्टर मेरे को ये कंप्लेंट है, आई रियली फील इरिटेटेड बिकॉज ऑफ दिस. इसके आगे वो नहीं जाएगा. यू आस्क एनीथिंग, ही विल टेक टाइम टू ओपन. दैट्स व्हाई आई टेल कि ये जो थोड़ा प्रोसेस है केस टेकिंग का, ये जो थोड़ा अगर पेशेंट को अंडरस्टैंड करना है, थोड़ा इजीली गए तो वो ओपन होके देन ही विल रीच अप टू दैट डिफरेंसिएशन वॉट वी आर लुकिंग फॉर. सो He also says, Dr. Shankaran also says कि the symptomatology of any drug is intimately related to the source which it is drawn from, and that each drug in him or in that drug it has the essence of the source. So whether our remedies they come from plant, animal, or the mineral, they represent the spirit of that source, right? एग्जैक्टली या द कैरेक्टर ऑफ दैट सोर्स. तो हम लोग को अभी ये पता होना चाहिए कि ये तीनों कैसे अपने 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 जगह पे, इनके बेसिक कैरेक्टर्स क्या है, राइट? ओनली देन वी कैन सी इट इन द पेशेंट्स आल्सो. वी नो डॉक्ट्रिन ऑफ सिग्नेचर कि बाबा ये ऐसा प्लांट है, ऑब्वियसली फॉर एग्जांपल यूफ्रेशिया, उसमें ऐसा ऐसा है तो हमारे आई सिम्टम्स ऐसे है, या फिर यू नो इफ यू स्टडी टैरेंट्यूला और
any the spy the it is called as the Spanish spider, which is very sensitive to the beat of the drums, and the patient also is very over sensitive to the music. So ये doctrine of signature हम लोगों ने पढ़ा है, but to implement it in our case or to see the patient really talking about it is a very very wonderful No, ma'am. process, I feel. So here the kingdom differentiation plays a big role. So we know that every person reacts to certain situation in a different way, right? Say for example, agar kisi ne a student has scored less in his exam, scored less marks in his exam, mineral होगा तो वो क्या बोलेगा कि oh my god, I've scored less, my level has now got lowered down, my name का क्या होगा now, everyone who don't even know me जो मेरे नाम को वो खराब करे, या फिर you know my parents had these expectations from me and you know I wanted to come into distinction in the class, otherwise what will people think of me, right? And that's why he has the fear of failure. या फिर सिलिका हम लोग देखते तब ही हैज वेरी फिक्स्ड आइडेंटिटी एंड ही इज लाइक वो इतना परफेक्ट रहता है कि नो आई स्कोर दिस मच बिकॉज माय पेरेंट्स ने बोला है 90% मिलाना है तो 90% लेके ही आऊंगा मैं, राइट? अच्छा विद दिस दे हैव फियर्स आल्सो. ऑब्वियसली हम लोग जो कॉन्कर करना चाहते हैं उसके साथ फियर्स भी रहता है, बट इफ देयर सम डेफिनेटली इफ इफ देयर अ इफ दैट स्टूडेंट इज ऑफ अ प्लांट किंगडम और अ प्लांट स्टूडेंट, ऑब्वियसली ही विल बी लाइक ओ माय गॉड, आई हैव स्कोर्ड लेस. Now, what if the teacher insults me in front of the class, right? I cannot tolerate, I can't take that insult. He will be sensitive to that rudeness, right? That plant student will be sensitive to that rudeness rather than those less marks affecting him. He will be sensitive to that rudeness. How plants are in nature, right? They're sensitive and reactive, right? They have these यस मैम, qualities वेरी of सेंसिटिव. sensitivity and reactivity in them. So ये प्लांट जो रहेंगे वो अगर वो उस प्लांट रेमेडी रहेगा दैट स्टूडेंट ऑब्वियसली ही विल रिएक्ट लाइक दिस कि आई एम वेरी सेंसिटिव टू दीज इंसल्ट, राइट? आई एम वेरी सेंसिटिव टू दिस रूडनेस एंड आई एम अ वेरी डेलिकेट पर्सन. तो वो खुद अफेक्ट हो रहा है ड्यू टू सम एनवायरमेंटल और सम सिचुएशंस व्हिच आर क्रिएटेड अराउंड हिम. Because he's very sensitive, वो ऐसे hurt हो जाएगा. Shock, one of the very well expression of the plants. And we also see the psychosomatization in the plants. Like, for example, Ignatia, to talk on Ignatia, हम लोग को पता है कि अगर किसी का, for example, किसी लड़की के dad का death हो गया and then she sees the dead body and she falls down. Obviously, she's perceived it. वो इतनी सेंसिटिव है कि नाउ शी हैज गॉट फेंटेड, और वो जो है जैसे हम लोग लोगैनेसी में देखते हैं पूरा वो लोगैनेसी का यस जो या द दिस थिंग इज पूरे जो रेमेडीज बिलोंग्स टू द लोगैनेसी दे परसीव द कंडीशन लाइक दिस एंड देयर वी सी द साइकोसोमेटिक अफेक्शन हाउ प्लांट्स दे गेट अफेक्टेड, राइट? एंड इन द एनिमल ऑब्वियसली वो अगर एनिमल लड़का रहेगा तो वो बोलेगा मैंने स्कोर लेस किया है, ऑब्वियसली अभी मेरे पेरेंट्स कंपेयर करेंगे मुझे विद माय कजिन, राइट? माय कजिन विल बी आई विल बी कंपेयर्ड विद माय कजिन एंड देयर कम्स ज्वेल अ सिचुएशन वेयर देयर विल बी सुपीरियोरिटी इनफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स. व्हाट विल सी इट्स नॉट अबाउट हु विल से व्हाट, बट इसने ये किया है ना अभी मैं इसके बुक्स खराब करूंगा, या फिर यू यस नो मैम आई प्लान टू डू समथिंग जिससे वो ना नेक्स्ट टाइम स्कोर लेस करेगा. सो दैट इज टोटली डिफरेंट, राइट? ये तीनों के एक्सप्रेशन डिफरेंट है. इट्स फॉर दिस पर्सन हु बिलोंग्स टू एनिमल ही इज होल द थिंग इज रिवॉल्विंग अराउंड हु विल बी गुड हु विल बी नॉट गुड, आई एम स्ट्रॉन्ग आई एम वीक, राइट? और फॉर एग्जाम्पल इन एनिमल्स वी सी द प्रेज वर्सेस प्रिडेटर्स, देर आर वाइल्ड कैट्स, देर आर you know the strong cats, powerful cats like lions and wild and petted cats like cats, or you know you see dogs, they are all petted. So this is how every person will different react differently to every situation. So that situation or that reaction is very important for us because it is delusion or maybe that perception which belongs to that patient. तो हम लोग जब भी उसको इमोशंस पे क्या मैं सैड हूँ, मैं इरिटेटेड हूँ, मेरे को बहुत ये हो रहा है, तो सैड इरिटेटेड एंड ऑल आर वेरी कॉमन एक्सप्रेशंस व्हाट दैट पर्सन गिव्स अस, राइट? इन डे टू डे लाइफ. बट इससे भी यस आगे कुछ डीप है ना, जो सैड के पीछे का जो डीप है ना, दैट विल टेल यू अबाउट द किंगडम.
दैट विल टेल यू हाउ टू डिफरेंशिएट वेदर उसका सेंसिटिविटी कहाँ है, वेदर वो प्लांट वाला है या सर्वाइवल वाला है जो एनिमल का है, या फिर लैकिंग एंड लूजिंग वाला है कि नहीं मैं नहीं कर पा रहा, मैं वो लूज कर रहा हूँ, या फिर यू नो आई एम लूजिंग माई ओन क्वालिटीज माई स्ट्रक्चर, इट्स लाइक दैट. और आई नीड समवन टू डिपेंड ऑन टू अचीव दिस, सो दैट डिपेंडेंसी विच यू सी इन मिनरल्स. सो ये अगर पढ़े ना तो बहुत, मतलब दिस दैट्स वाई द किंगडम डिफरेंसिएशन इज वेरी इंटरेस्टिंग एंड गुड आई थिंक. सो दिस इज लाइक वेन वी आर सिक और अ पेशेंट इज सिक, वी हैव टू फाइंड दिस लैंग्वेज और एज टू वॉट लैंग्वेज आर डिजीज स्पीकिंग, राइट, वेदर सेंसिटिविटी का है या प्रॉब्लम है उसका स्ट्रक्चर में, या फिर द इश्यूज ऑफ सर्वाइवल, इट्स लाइक दैट. सो दिस इज इन शॉर्ट अबाउट द डिफरेंस इन द किंगडम और द किंगडम डिफरेंसिएशन. बट देन वी हैव अगेन प्लांट, मिनरल एंड एनिमल्स. वी ऑल्सो नो दैट इन द पीरियोडिक टेबल देर आर 18 कॉलम, 7 रोज, ये तो हम लोग ने पढ़ा है. एंड एवरी रो हैज इट्स ओन सिग्निफिकेंस, जो उन्होंने एक्सप्लेन किया है दैट रिलेटेड. नाउ वी ऑल नो दैट मिनरल्स दे हैव देयर ओन प्रॉपर्टीज क्वालिटीज, लाइक यू सी द नैट्रियम्स, द कॉलम वन एंड कॉलम टू, दे टोटली डिपेंडेंट ऑन समवन, राइट, दे आर अल्कली मेटल्स, दे के नॉट एग्जिस्ट सेपरेटली और इंडिविजुअली, दे के नॉट यू नो आइसोलेटेड, कैनॉट बी आइसोलेटेड. इसको ऑयल में ही प्रिजर्व करना पड़ता है जस्ट टू प्रिजर्व इट, बट अदरवाइज वो इट हैज टू कंबाइन विद समवन टू बिकम अ सॉल्ट, ओनली देन दैट नैट्रम विल सर्वाइव. दैट इज वाई वी सी द, एंड ये अगर है, ये अपना विकिपीडिया में गूगल खोला, नैट्रम पढ़ा तो ये आएगा इसमें. बट अगर ये होम्योपैथी में देखे तो इसमें डिपेंडेंसी देखी जाती है, लाइक फॉर एग्जाम्पल वी हैव दिस रूब्रिक, माइंड हेड बिलोंग्स टू अदर, सो वॉट इज दैट, टोटली डिपेंडेंट ऑन समवन एल्स, राइट. वी नो यस मैम, वेरी वेरी फेमस एग्जाम्पल ऑफ नैट्रम, क्योंकि ब्रेकअप हो गया है, मेरा बॉयफ्रेंड मेरे को छोड़ के गया, आई वॉज टोटली डिपेंडेंट ऑन हिम, ही वॉज टेकिंग डिसीजन यस फॉर मी, ही वॉज टेलिंग मी वेयर टू गो, वॉट टू ईट, वॉट टू डू एंड वॉट नॉट. दैट टोटल डिपेंडेंसी विच यू सी इन लिथियम, नैट्रम, काली, कॉलम फर्स्ट, राइट, काली इज ऑल्सो, दे डू नॉट एग्जिस्ट इंडिविजुअली, दे नीड टू कंबाइन विद समवन टू फॉर्म अ सॉल्ट एंड ओनली दे. सो इनका स्ट्रक्चर ही कंप्लीट नहीं है, ये स्ट्रक्चर है इनका जो वो डिपेंडेंट है किसी और पे. सो ये दो कॉलम्स में हम लोग को बहुत अच्छी तरह से वो दिख के आता है, राइट. एंड देन व्हेन द कॉलम्स दे यू नो गो फॉरवर्ड, दे डेवलप अगेन, देयर इज रो कॉलम, कॉलम 10 वेयर द यू नो दे स्टेबल, ऑल द एलिमेंट्स बिलोंग टू कॉलम 10 आर स्टेबल अगेन, दे डू नॉट हैव लाइक सिलिका, दे हैव देयर फिक्स्ड आइडेंटिटी, उनको किसी का डर डर एज इन कॉम्पिटिशन नहीं है ऐसा लगता है. और इफ यू कम डाउन टू द रेमेडीज, डिफरेंट रेमेडीज, एंड देन फ्रॉम सल्फर अगेन दे ट्राई टू लूज देयर स्ट्रक्चर, एंड देन आर्सेनिक पे गया तो आर्सेनिक इज लूजिंग एवरीथिंग, सेलेनियम फॉर दैट मैटर, वी ऑल हैव सीन दैट प्री मेच्योर ग्रेइंग ऑफ हेयर, प्री मेच्योर सेनिलिटी, ये सब सेलेनियम में दिख के आता है. या फिर दे हैव टोटली लॉस्ट देयर कॉन्फिडेंस एंड नाउ दे नो कि अभी मेरे से कुछ होने नहीं वाला है, मैंने जो मेरा था ना वो सब मैं खो जा रहा हूँ, खो चुका हूँ, राइट. इवन आर्सेनिक दे ट्राई एंड दे हैव दिस फियर कि मेरे घर पे कोई रॉबर आके ये सब लेके जाएगा, राइट, एंड दैट्स व्हाई दे आर वेरी फास्टिडियस, दे वांट यू नो एकदम सस्पिशियस रहता है ना वो, कि ये क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है, मेरा पैसा, वेरी मेरे फाइनेंसेस, राइट, कोई लेके तो नहीं गया ना. वी ऑल्सो नो दैट ही कीप्स ये लॉकर की जो की है वो अपने पिलो के नीचे रखेगा. सो दैट फियर, सो दिस इज हाउ द कॉलम्स गेट डेवलप्ड, इट डेवलप्स ऑन द कॉलम 10. सो हियर ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द पीरियोडिक टेबल इट्स ऑल लैकिंग, या फिर मेरे में ही कुछ कमी है, आई यू नो आई एम लैकिंग समवेयर, माई कैपेबिलिटी इज लेस, और मे बी आई एम, एंड दैट्स वाई इफ यू सी नैट्रम्स मैग्नेशियम जोन में बहुत न्यूट्रिशन का भी रहता है, पुअर न्यूट्रिशन रहता है, राइट, द मालनरिश्ड, इफ यू सी द रीड मटीरिया मेडिकस दे आर मालनरिश्ड, एंड इफ यू डेवलप आगे जाके तो अगेन द राइट साइडेड रेमिडीज आर लूजिंग देयर वट एवर स्ट्रक्चर दे हैव. एंड देन द लास्ट कॉलम वेयर ऑल हैलोजन्स आर देयर, they're liberating again, right? So it is like this about the minerals if we study. Obviously, the natrums again, they're easily angered because their reactivity is a lot. These metals or elements in their nature, they react very in a very quickly, right? In the nature. So it's like this.
So this is all about the mineral or the structure. What I feel is, and when that person is constantly talking about his capacity, my things, my ability, my work, my relations, my family. So this my जो जहाँ पे आता है ना, वो ज्यादा इसमें मिनरल्स के टूवर्ड्स टेंड करते हैं. दिस इज लाइक वॉट वी रीड, वॉट वी सीन इन द दिस थिंग ऑल्सो. सो आई वुड लाइक टू गिव यू अ एग्जाम्पल ऑफ वन केस विच आई हैड. एक कोविड में केस आई थी मेरे पास, जहाँ पे ना वो बहुत शी वॉज अ 48 years ओल्ड लेडी हु वॉज लाइक बहुत ज्यादा उसको पैल्पिटेशन हो रहे थे सिंस 2 months. तो जब वो आई थी मेरे पास तो शी वॉज लाइक, डॉक्टर मेरे को ना बहुत डर लग रहा है कि कुछ हो जाएगा या मैं मर जाऊंगी. तो मैंने उनको पूछा कि टेल मी अबाउट इट ना, कि ऐसा आपको लग रहा है. Have you, did you come across any situations where now this all started 2 months पहले, जा 2 months पहले से ये स्टार्ट हुआ है? तो then she started telling कि ये कोविड में मेरे पापा गए 1 week में, एंड दूसरे वीक में मेरे तीनों भाई गए. सो इट वॉज अ बिग लॉस फॉर हर, राइट? शी लॉस्ट हर क्लास ब्रदर्स, ऑल द 3 brothers, एंड शी वॉज द ओनली गर्ल आफ्टर दोज 3, मतलब ओनली डॉटर आफ्टर दैट, एंड शी लॉस्ट अ फादर ऑल्सो. तो अभी तो मैंने बोला हाउ डिड इट फील टू यू नो, एंड शी यूज टू गेट दीज थॉट्स एट द नाइट व्हेन शी यूज टू गो टू स्लीप. तो मैंने पूछा क्या फील होता है जब आप ये सोचते हो ना उनके बारे में, आपको डर लगता है, कहते हो? तो शी स्टार्टेड सेइंग कि मेरे को ना उनके बच्चों का और उनके वाइफ्स का टेंशन लगता है. बच्चे बहुत छोटे हैं और तीनों के तीनों हाउस वाइफ्स है, वो कुछ करते नहीं, वो पूरा डिपेंडेंट है उनके हस्बैंड्स पे. अभी ये कैसे सरवाइव करेंगे, या फिर ये अभी बच्चे, इनका फाइनेंसेस कैसे मैनेज होगा, इनको कौन पढ़ाएगा? मतलब उसके बीच में उनको टेंशन किस तरह कि इसका फाइनेंसेस कौन ये करेगा. एंड देन शी हैड हर ओन दिस थिंग कि मेरे को भी कुछ हेल्प, मतलब कोविड हो जाएगा, बिकॉज हर हस्बैंड इज अ बिल्कुल एलोपैथिक डॉक्टर, एंड ही यूज टू अटेंड क्लिनिक, ही यूज टू गो टू हिज क्लिनिक्स एवरी डे. सो वहां पे शी यूज टू फील कि अगर उनको भी कोविड हो गया या तो फिर मुझे भी हो जाएगा, मेरे बच्चों को भी हो जाएगा, एंड इफ मैं ही मर गई तो मेरे बच्चों का ख्याल कौन रखेगा, राइट? इफ समथिंग हैपेंस टू माय हस्बैंड, क्योंकि मेरे आजू बाजू में अभी तो सब जा रहे हैं, ऑब्वियसली दिस इज अ वेरी कॉमन दिस थिंग, हु हैज लॉस्ट यस डियर मैम, टू एट दैट द टाइम वन इट्स हुज वेरी लॉस्ट कॉमन. हर या रिलेटिव, क्लोज रिलेटिव. तो उसको ऐसा था कि अगर मेरा हस्बैंड भी गया तो हम लोग का कौन देखेगा, हम लोग के फाइनेंसेस कौन मैनेज करेगा, तो इसका आके ना फाइनेंसेस पे ख्याल कौन रखेगा, या फिर मेरे बच्चे कैसे सर्वाइव करेंगे, उनका मतलब कौन खाना पीना देगा, केयर कौन करेगा. सो एंड दिस ऑल शी हैड दिस, ज्यादा उसको ना नाइट में एग्रेवेशन होता था, पैल्पिटेशंस दे, बहुत एंजाइटी अबाउट हर हेल्थ, एंजाइटी अबाउट हर फैमिली. देन शी यूज टू स्टार्टल, एम्बुलेंस का आवाज आया तो एकदम से वो डर जाती थी, या फिर कोई भी लाउड नॉइज आया तो भी डर जाती थी. सो आई गेव हर अ ब्यूटिफुल रेमेडी वेयर शी हैड दिस फियर ऑफ समथिंग बैड विल हैपन एंड ऑफ लूजिंग व्हाट शी हैज, राइट? तो उसका ना ये जो एग्रेवेशन नाइट था, या फिर पैल्पिटेशंस था एंजाइटी के साथ, जो उसको पैल्पिटेशंस होते थे, या फिर उसको एंजाइटी होती थी रात में सोते वक्त, so that was very characteristic if you see, and this fear that something bad will happen, fear of her health, and obviously कि अगर ये सब हो गया तो मेरा मेरे finances कौन देखेगा, मेरे relations, उसके relations का, उसका कि इनका क्या होगा, उनके बारे में जब think करते हैं उनके बारे में भी उनको वो finances का ही पड़ा है. so lot of she had to do with who will take care of me, right? मेरे पैसा कौन भरेगा, बिल्कुल बिकॉज आई एम डिपेंडेंट ऑन देम, बिकॉज देयर वाइव्स वर डिपेंडेंट ऑन द माई ब्रदर्स. सो ओवर देयर शी वॉज गिवन काली आर्स, सॉरी, एंड शी ब्यूटिफुली केम आउट ऑफ हर एंजाइटी विद इन 6 months. ऑब्वियसली इट टुक टाइम बिकॉज बहुत बड़ा सदमा बैठा था उनको. एग्जैक्टली सो मैम, शी केम बिग आउट ऑफ लॉस. इट आउट इन या एंड देन शी स्टार्टेड गोइंग आउट. नहीं तो वो बाहर ही भी नहीं जाते थे, सब्जी लाना, एनी थिंग. शी नेवर यूज टू गो, शी नेवर यूज टू सेंड हर किड्स ऑल्सो आउट. शी केम आउट ऑफ हर एंजाइटी. So this was a beautiful this thing where बहुत ज्यादा mentals थे ये case में, but इसका घूम फिर के ना dependency and this, so row 4 if you see it has to do with lot of security, the financial security and the totally dependent again. गया तो क्या होगा, what if I lose, a lot of fear these Kalis have, specially of their loved ones. That is very important. That was very important in the case, which was very striking. Of course, it was a big case. She had many other complaints, but घूम फिर के
The point where she used to come, where she correlated it with her own situation also, that means that is the disease, right? That disease language is somewhere revolving around the center where she's talking about the finances and dependency and insecurity. तो वहां पे वो मिनरल बहुत अच्छे से उसको ये बोला. दिस वॉज अबाउट द मिनरल. देन देर आर अगेन प्लांट्स में बहुत ज्यादा इफ यू सी देर आर मेनी क्लासेस, सब क्लासेस, देर आर मेनी यू नो यस रेमेडीज मैम, बिलोंगिंग टू दैट पर्टिकुलर. सो अगर ये तो बहुत अच्छे से पढ़ाई हम लोग की तब होगी जब हम लोग रेपर्टरी, रिवर्स रेपर्टरी करेंगे. एंड इफ यू सी यू नो द रूब्रिक्स, देर आर ब्यूटिफुली कवरिंग द ग्रुप्स ऐसे कवर होते हैं. फॉर एग्जाम्पल इफ यू टॉक अबाउट आई हैड दिस केस वेयर दैट लेडी शी अच्छा 34 years or 35 years समथिंग एंड शी हैड माइग्रेन. शी हैड इट सिंस 6 to 7 years समथिंग. एंड तो वो मेरे को आई मेरे पास केस लेने, लेफ्ट साइडेड माइग्रेन था उसको. तो बोलती थी कि ना सो मार ला गया सर को दुखता. सो मार ला गया सर का दुख तो ठीक है, नोटेड डाउन. एंड देन इट यूज्ड टू गेट एग्रेवेटेड बिकॉज़ द डस्ट, नॉइज पोल्यूशन, ऑल दोस सिम्टम्स ऑफ माइग्रेन. तो मैंने उनको बोला कि ठीक है टेल मी अबाउट यू योरसेल्फ, आई वांट टू नो यू एज अ पर्सन, सो टेल मी जो भी आता है आपके दिमाग में, जो भी आपको इंपॉर्टेंट है बताइए. तो शी स्टार्टेड कि मैं जब छोटी थी ना तब सर पे ही गिरी थी. सो तब से मेरे को बहुत फियर है कि मैं कहीं पे गिर जाऊंगी, मैं माझा डोक्याला लागेल, माझा डोक्याला लागेल आणि मला पडायची खूप भीती वाटते. ठीक है ये भी उसका लिख के लिया कि उसको है ये. बट देन शी स्टार्टेड कि मेरे बच्चा अगर बाहर गए या फिर मेरा हस्बैंड भी बाहर गया ना, तो कॉन्स्टेंटली मेरे को ऐसा फील होता है कि तो वो उनको गिरेंगे, माय हस्बैंड विल यू नो उसका एक्सीडेंट हो जाएगा, ही विल फॉल एंड ही गेट हर्ट, ही विल गेट हर्ट, माय चिल्ड्रन विल गेट हर्ट, सोसाइटी में उसका बच्चे को लगा ना तो वो भेजेगी नहीं नीचे, तो उसको लगेगा. तो ये उन्होंने बताया. देन शी वाज लाइक मेरे को फियर है कि मैं भी किधर गिर के मेरे को लगेगा, मैं गिरूंगी. देन शी व्हेन शी यूज्ड टू ट्रैवल बाय ट्रेन, उसको लगता है कि बहुत सफोकेशन होता है. तो मैंने बोला बताओ ये सफोकेशन के बारे. देन शी वाज लाइक अगर मैं गिर गई तो मेरे सर पर लगेगा, मतलब ये सफोकेशन के पीछे क्या था, वो गिरने का डर ही था. सो इफ आई वुड हैव नॉट आस्क्ड हर कि क्या डर लगता है, तो ऑब्वियसली मैंने रेपर्टरी में मैंने सफोकेशन ही लिया रहता, राइट? Fear of crowded place maybe. Obviously the remedies, totally different remedies would have come, like carbons or you know the something from road two or something. But here the feeling behind that suffocation was I'll fall down and I'll get hurt. So I have this fear of injury. So उसके fears में भी वही था, उसके day-to-day life situation में भी वही डर था. सर को मार लगा, वो भी मार ला सर का लगता, राइट? मार ला सर का अभी वी ऑल नो कि अगर कहीं पे गिर है तो कुछ ही होगा. ऑब्वियसली एक्सप्लेन टू एक्सप्लेन इट फर्दर, मारिया सर का होंगे बस, बट यस दैट वाज द थिंग. सो वो हुआ. फिर यस इवन माना एक्सीडेंट शी हैड सीन कम अक्रॉस वेयर अ लेडी हैड यू नो शी हैड डैश्ड सम टू सम बस और समथिंग एंड शी हैड गॉट हर्ट. तो वो बोलते हैं जब मैं गाड़ी में भी जाता ना तो मेरे को डर लगता है कि मैं उधर जाके डैश हो जाऊंगी कहीं पे, एंड आई विल गेट हर्ट अगेन. देन ऑल्सो ऑब्वियसली वन मोर थिंग शी हैड कि मेरे को बहुत ना ऐसे किसी ने कुछ बोला तो मैं कुछ बोलती नहीं, मैं सिर्फ मन में रखती हूँ, बट मेरे को बहुत गुस्सा आता है वो टाइम. तो मैंने पूछा कि फिर आप क्यों नहीं बोलते, आप मन में क्यों रखते हो? तो क्योंकि अगर मैंने बोल तो मेरे को हर्ट होता है ना, लाग लिया सर का बोलता बिल्कुल लागता ना ते मन, बट मी नहीं बोलू शकत. इफ मी बोलले तो मी पण लगे तो त्यांना पण लागेल ना ते, तर मी का बोलू, मी ते सहन करून घेते. सो अगर देखा जाए तो हर जगह उसका लागला सरपत से, राइट? सो अगर ये मेरे को लगा वाज वेरी इंपॉर्टेंट इन द केस. ऑब्वियसली माइग्रेन इज इंपॉर्टेंट, बट शी गेव मी ऑल द कॉमन सिम्टम्स ऑफ माइग्रेन. दैट व्हाट इज नॉनसेंस टू अदर्स इज आई फील मेक्स वेरी मच सेंस टू अस. अगर उधर उसको कट करके मैंने पूछा रहता कि तुमसे माइग्रेन के सिम्टम्स बता, तो ऑब्वियसली वो बोलती थी कि ठीक है ये है, मैं रेपेट्रेस करती थी, मे बी सम हेडेक रेमेडी वुड हैव कम, मेनी पॉलीक्रेस रेमेडीज वुड हैव कम एंड आई वुड हैव गिवन हर दैट. बट उसका कोर देखा जाए तो कहीं पे और ही था, एंड इट वाज सीन इन मोर देन वन प्लेस. सो दैट्स व्हाई इट वाज यू नो स्पोक आल्सो अबाउट द ग्रैंड जनरलाइजेशन कि व्हाट इज ट्रू टू द पार्ट इज ट्रू टू द होल. सो यू कैन सी इट इन द मेंटल्स एंड फिजिकल्स ऑन बोथ द एस्पेक्ट्स, इजंट इट? So then, Arnika was given to her. So if you see, Arnika belongs to
Composite family, or what you call as Asteraceae family also. So they have lot of fear of being hurt. तो कितना sensitive है ना वो, मतलब obviously कोई और रहता तो उसके expressions और रहते, और maybe she that person would have felt different in that situation, but इतना fear, but fear of only of getting hurt physically and mentally. None other remedy I would have thought of than Arnica or than composite remedy. Composite family, right? They have mental touch का अपरोच से भी उनको डर है, and physically also getting hurt. So this what I for example the basic theme of composite is they have the sensitivity of getting hurt mentally also and physically also. अभी हम लोग रेपेट्री में जाके देखे ना कि फीमेल्स में इंजरीज ऑफ पेल्विक ऑर्गन्स, तो 5-6 रेमेडीज तो ये फैमिली के हैं. मेल Yes. इंजरीज तो फॉर एग्जांपल पेनिस है, तो उसमें भी बहुत फैमिली के रेमेडीज. एंड इफ मेंटली इफ यू सी एलिमेंट्स फ्रॉम हेलो इंसल्ट्स मैम, योर हाउ. वॉइस इज हेलो हेलो, मैम, योर वॉइस इज अगेन नॉट ऑडिबल. आई एम आई ऑडिबल नाउ? यस मैम, यस नाउ फाइन मैम, प्लीज या कंटिन्यू. सो ये फिजिकल पे हुआ, एंड इफ मेंटल्स पे हम लोग देखें तो उसको बहुत ज्यादा अब्यूजिव इंसल्टिंग लिया ना, तो इनकम्प्लीट रेपिटेटिव एलिमेंट्स फ्रॉम इंसल्ट्स एंड ऑफेंसेस, अगेन मेनी रेमेडीज फ्रॉम कॉम्पोजिटिव विल कम. सो इजंट इट वेरी इंटरेस्टिंग टू स्टडी दैट पर्टिकुलर किंगडम एंड दैट पर्टिकुलर फैमिली, और ऐसे अगर मटेरियल का सिंपलीफाई हो रहा है तो ऑब्वियसली ये बहुत इंटरेस्टिंग भी हो जाता है ना, कि टू Obviously, you see that individual from his perspective and not yours. हमेशा बोलती हूँ कि the case should be patient centric and not doctor centric. So this again helps us in the process of case taking also, and in the process of learning material also, isn't it? So this was one of the very beautiful plant case, and yes, now she's totally covered from a migraine. Obviously, उसने 1.5 year मेरे पास treatment लिया, but अभी उसको migraine spells आते नहीं है. And this was the only remedy given. State can change, but उसका change नहीं हुआ था. And last में तो obviously she was उसके सारे physicals, generals, she was able to sleep well without thoughts. She improved. So that was a good thing. So, This is a very beautiful case of Arnica. बहुत first time ऐसे case हुआ था जहाँ पे theme was basically running through and through in the case, right? Yeah. And so again, what I say is जो nonsense part है ना वो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है than what makes sense and the more logical part. So that is where the case opens, I feel. And then to study the kingdom differentiation is beautiful. Trust me, I'm again saying this because I love it. And again, the third aspect of animals, which we see, is again stronger versus the weaker. One is dominating, the another is, suppressed or oppressed, right? That he dominates me. The issue is about one dominating the other. Hierarchy. वो मेरे से बहुत ज़्यादा ऊपर है, मैं उसके नीचे. Weak, he's strong, right? So there's one more case I would like to share of an animal kingdom. ये बहुत ज़्यादा फास्ट हो रहा है क्या? नो मैम, इट्स ओके मैम, सही है, That's okay, ओके. right? यस यस So again, there was a girl who used to come to me for a migraine headache again. तो उसको भी migraine था, hammering, throbbing kind of migraine, sun में aggravate होता था, वो traveling avoid करती थी. फिर बहुत ज्यादा, मतलब इतना सीवियर माइग्रेन था कि शी हैड टू गो टू एलोपैथ एवरी टाइम. शी यूज्ड टू टेक टू इंजेक्शंस ऑफ सम पेन किलर, एंड बिकॉज़ ऑफ दैट हर मेंसेस हैड गॉट अफेक्टेड. उसको मेंसेस आते ही नहीं थे, दे वाज सप्रेस्ड आफ्टर स्टार्टिंग, बिकॉज़ अभी उसको पेन किलर्स खाते थे वो कुछ ये नहीं होता था. देन शी हैड टू टेक द इंजेक्शंस, टू इंजेक्शंस एट अ टाइम. सो दैट वाज सीवियर इट वाज. सो व्हेन शी स्टार्टेड टेलिंग मी अबाउट हर, शी वाज लाइक, आई एम वेरी ओवर केयरिंग, राइट? आई ओवर थिंक ऑल्सो अ लॉट. तो उसको बहुत ऐसा था कि मेरा शादी कब होगा, विल माई पार्टनर एक्सेप्ट मी शादी के बाद भी. तो ये बहुत एकदम अचानक से आ गया ना कि पेशेंट मेरा पार्टनर को एक्सेप्ट करेगा क्या. तो मैंने बोला मतलब क्या, तो शी वाज लाइक, लो फाइनेंसेस है हमारे, मेरे घर पे मेरे डैड मॉम कोई काम नहीं करते, मेरे पापा भी घर पे बैठे रहते हैं. आई ओनली आई एम द वन हु अर्न्स एट माय हाउस, एंड शी हैड अ स्मॉल सिस्टर आल्सो, यंगर सिस्टर.
वो बोलती थी कि मेरा इतना लो फाइनेंशियल स्टेटस है एंड दैट इज व्हाट मेक्स अस वेरी वीक यू नो, मेरे डैड ही डजंट, तो हम लोग ऐसे किसी से जाके उल्टा बात भी नहीं करते बिकॉज हम लोग वीक है, तो फाइनेंशियली भी वीक है एंड बिकॉज दैट्स व्हाई व्हेनेवर शी यूज्ड टू थिंक अबाउट कि मेरा पार्टनर कैसा रहेगा या फिर वो मेरे को एक्सेप्ट करेगा या नहीं, तो अगेन बिल्कुल शी टोल्ड मी वन इंसिडेंट इन हर लाइफ वेयर एक उसके लिए रिश्ता आया था वेयर हर ही वाज वेरी रिच और समथिंग, ही वाज वेरी मच रिच एंड ही यूज्ड टू गिव हर एक्सपेंसिव गिफ्ट्स, शी इज फ्रॉम अ मुस्लिम फैमिली, तो वहां पे सिर्फ उसके फादर ने असम उसके उनके फ्रेंड्स ने ये रिश्ता लाया था एंड दैट गाय अगेन शी वाज टॉकिंग टू हिम जनरल शादी से पहले जस्ट टू नो हिम, तो वहां पे वो बोलती थी है कि वो मेरे को बहुत एक्सपेंसिव गिफ्ट्स देता था एंड उसके बाद एक पॉइंट पे उसने बोला कि इतने एक्सपेंसिव गिफ्ट्स तो मुझे दे मत, व्हाई यू गिविंग मी सो मच, तो वो ही इज लाइक तेरा स्टेटस भी नहीं है एंड ही यूज्ड टू डोमिनेट हर अ लॉट, मतलब मैं जो कहूँ वही करता है, व्हाट एवर आई टेल यू यू हैव टू वेयर दैट, you are doing so much job from this time to this time, you don't have to do that, you have to cut back from your job and do this, so and जो भी वो कहता था ना वो सुनती थी, but एक time आया जब वो बोली कि why are you telling me all these things and why do you do all these things to me, then he was like यार he said कि तूने तेरा status देखा क्या, तू कितने low status की है, वो बोला ऐसे उसको and then कि किन भिखारियों के पीछे पड़ गया हूँ मैं, ऐसा लगता है तुम्हारे साथ घूमता हूँ, तो she was like I felt very insulting at that time, right? So then she started describing her feelings. I felt insulted. I felt helpless. I'm financially weak, so I could not, you know, say anything. तो मैंने बोला क्यों नहीं कहा ना कि you are financially weak and you're weak, you're saying, tell me about it. And she says कि who will take care of me? मेरे को ऐसा लगता है कि अगर मैंने शादी की ना वो लड़के से तो मेरे फैमिली का भी ख्याल रखेगा और मेरा भी ख्याल रखेगा, दैट्स व्हाई मैं उसका सब सुनती थी, सो आई डिड व्हाटएवर ही सेड एंड आई फॉलोड व्हाटएवर ही सेड बिकॉज़ मेरे को ऐसा लगता था कि कोई मेरे से बात कर रहा है, मेरी केयर कर रहा है एंड आई एक्सेप्टेड हिम बिकॉज़ ही वाज स्टेबल. अगेन देयर वाज सम इंसिडेंट्स वेयर शी वाज टेलिंग मी अबाउट हर रिलेटिव्स की बिकॉज़ दे आर फाइनेंशियली अनस्टेबल, मॉम डैड आर वीक, वी हैव दिस इनसिक्योरिटी, इसीलिए हम लोग का रिलेटिव्स कुछ भी कहते हैं हमारे फैमिली को, बट हम लोग कभी रिटेलिएट बैक नहीं करते, क्यों, बिकॉज हम लोग वीक है ना, हम लोग स्ट्रॉन्ग है, तो ऑब्वियसली कोई भी आके हम लोग को ऐसे ही बोले ना, अभी मैं सुन के ही रहती हूँ बिकॉज हम लोग, बट फिर भी मैं उनसे अच्छा बात करती हूँ. सेम वन सिचुएशन शी टोल्ड इन हर ऑफिस आल्सो समथिंग लाइक शी यूज्ड टू लिसन, इवन इफ आगे से कितना भी उसको डोमिनेट किया जाए कंट्रोल किया जाए वो सब सुनती थी बिकॉज इट यूज्ड टू मेक हर फील गुड व्हेन शी यूज्ड टू बी विद अदर्स एंड शी यूज्ड टू केयर आल्सो फॉर एवरीवन दैट. She was very close to her mom especially. That her dad. So वहाँ पे भी so over there she had also dreams of snakes. बहुत snakes के ही dream आते थे उसको. फिर उसको fears थे कि financial stability चाहिए, वो नहीं रहेगा तो मेरे को बहुत helpless feel होगा. फिर मेरे साथ कोई शादी नहीं करेगा. And I will have to do compromises, you know, sacrifices. And I want someone who will take care of. पर अगर ऐसे नहीं हुआ तो मुझे ही कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, आई विल हैव टू सबमिट माय सेल्फ टू व्हाट एवर दैट पर्सन इज सीइंग, राइट, जैसे हम लोग अभी भी कर रहे हैं, हम लोग रिलेटिव्स को भी कुछ नहीं कहते इवन इफ दे से एनीथिंग टू अस, सही है. आल्सो अगेन उसको मेंसेस डिस्टर्ब थे बिकॉज़ शी वाज टेकिंग द रेलेवेंट इंजेक्शंस एंड देन उसको ऐसे था कि जनरल वे में उसका कि मैं एक बार बैठती हूँ ना तो इतना खाती हूँ कि बस, एंड देन वन टाइम आई फील सो फुल बट स्टिल आई डोंट अंडरस्टैंड दैट इट मेक्स मी फुल, आई ईट अ लॉट, ये बहुत था उसका, बहुत ज्यादा फूड था एंड शी हैड लॉट ऑफ सलाइवेशन एट नाइट फ्रॉम हर माउथ, सो इफ हियर इन दिस केस इफ यू सी देयर वाज लॉट ऑफ मी वर्सेस यू, राइट, ये मेरे से बहुत अच्छी है या फिर हम लोग वीक है दे आर स्ट्रांग, आई फील वेरी मच व्हाट यू कॉल हेल्पलेस एंड आई फील इंसल्टेड, बट वी आर वीक सो वी आर गोइंग टू लिसन टू व्हाट दे आर सेइंग, राइट, ओनली देन आई विल फील कि अगर ये है डोमिनेट भी किया तो भी चलेगा, तो ऐसा कौन है, राइट, ऐसा कौन है जो डोमिनेट भी किया तो भी चलेगा जस्ट बिकॉज मैं वो मेरा सब ख्याल रख, यही था ना उसके बॉयफ्रेंड केस में भी था, उसके डे टू डे लाइफ इंस्टेंसेस में भी यही था, उसके फादर वीक है तो दे यूज्ड टू लिसन टू एवरीवन, सो दैट रेमेडी विच
अब्यूज सहन कर लेता है, डोमिनेशन सहन कर लेता है, कंट्रोल में रहता है जस्ट, एंड ही फील्स दैट यू नो कि हम लोग ही वीक है एंड हम लोग को सुनना है उसको, राइट? सो ऑब्वियसली वी सी दीस थिंग्स इन द मैमल्स, राइट? आई वांट टू बी अ पार्ट ऑफ द ग्रुप, अदरवाइज आई फील आइसोलेटेड. एंड आई हैड गिवन अ लैकेन व्हिच अगेन इंप्रूव्ड हर, एंड वन ऑफ द वेरी गुड रेमेडीज फॉर माइग्रेन्स. सो she improved with this thing. So lot of me was stronger, weaker and getting abused, but she pleases, right? When you're pleasing the other, just because dogs yahi karte hai na, master ka sunte hai, just because uska care le raha hai ya fir is giving everything to him. So every dog listens to his master. He will never be like a rabid dog which you see in the street, right? That is again another case of a rabid dog, Lysina. But black cans, they tend to, they are petted animals. So that was her nature. Ki humiliation hoga, kuch bhi hoga, seh kar lega. Kyunki wo mereko security de raha hai, ya phir wo mera khayal rakh raha hai, care rakh raha hai, mere family ka bhi rakh raha hai. And I am pleasing him. Right. So this is what, these were the three examples of the three cases which I came across. And which were beautiful actually. Patients usse bahut zyada improve hue, and that's why I thought of, you know, sharing these cases. So what I feel is to understand the core or the essence of the remedy and or the person and applying at the emotional, mental and physical level is very much interesting than just, you know, focusing on some on one particular aspect, be it mental or be it physical. When you actually related both, and you know, don't separate mentals and don't separate physical. The mind and body is connected. There's nothing separate or there's nothing different in them. So, ये जो language patient हो, we have to just focus on that state. And ये जो state है ना, तो ये either animal की, plant की, and mineral की, that we should identify. Not only by taking the whatever the symptoms is telling, but थोड़ा deep जाके थोड़ा उसको प्रोब करके जो आएगा वो बहुत अच्छे से ये क्लासिफाई करेगा, ये तीनों किंगडम्स इज व्हाट आई फील. एंड फॉर दिस टाइप ऑफ स्टडी और यू नो टू स्टडी द डिफरेंट किंगडम्स वी कैन रीड एसेंस ऑफ मटेरियल मेडिकल बाय जॉर्ज विटल कॉस और डॉक्टर राजन शंकर हैज वेरी गुड बुक्स फ्रॉम ऑल द थ्री किंगडम्स, ऑल द सोल ऑफ रेमेडीज. देन कैथरीन कुल्टर का भी बुक है, तो बहुत ज्यादा अच्छे बुक्स है जहाँ से हम लोग पढ़ भी सकते हैं. So this is what I feel, ye tha kingdom differentiation. To talk on its vast, wo end bhi nahi hoga. But this was about the cases which I came across of these three different remedies. And yes, this was all. आपने बताया कि kingdom के classification बहुत सारे हैं. Deep level की thinking हमें जाननी चाहिए, उसका core क्या है, क्या वो sense करता है, क्या उसकी feelings है उस condition को लेके, उस situation को लेके. मैम वो वहां तक पहुंचने में भी आई थिंक मैम हमें पेशेंट्स के साथ बहुत ज्यादा अच्छे से मैम वो टाइप वो एक बाउंडेशन वो क्रिएट करना पड़ेगा. फर्स्ट टाइम तो पेशेंट हमारे साथ नहीं खुलता है, अगर नया पेशेंट है तो वो तो बोलता भी नहीं है, बोलता हाँ ठीक है दिस इज फिजिकल प्रॉब्लम आप ही ले लो और सही कर दो. तो उस लेवल से उसको समझना और वहां पे पहुंचना इज वेरी इंपॉर्टेंट मैम. आई थिंक मैम उसके लिए डीप स्टडी और काफी ज्यादा मैम जो कोर है मैम मेडिसिन का वो जानना बहुत जरूरी है. मैम आपने बताया कि ये मेथड सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज मिनरल्स किंगडम में बहुत सारे सेंसिटिविटी रहती है, एनिमल्स में बहुत सारी सेंसिटिविटी रहती है. तो पेशेंट के साथ उसको डॉक्टर से मैच करना इज आई थिंक मैम वेरी डिफिकल्ट. तो आई थिंक वो प्रैक्टिस और मैम केसेस से ही अपने को समझेगा. और मैम जैसे आपने एग्जाम्पल्स दिए बहुत सारे केसेस के, तो यस डेफिनेटली वो हमें हेल्प करेंगे एंड आई नो कि मैम फायदा होने वाला उसे तो. बट आई थिंक मैम इट्स प्रैक्टिस. Yeah, everybody practices in a different way. Obviously, yes, jo bhi, you know, what is good to you, you'll practice that or the way you are good with. Like many people, they can't move with big cases or maybe unka case taking 10 minutes ka rehta, but phir bhi uspe bhi they come to a remedy jo 2 hours leke bhi wo patient hum log wohi remedy denge. Aisa bhi kisi mein skill rehta hai. Obviously, and many people like me, I take cases for, you know, 2 hours. Because I love that process of case taking and I love to explore that individual from all the aspects. Because otherwise, I feel the case is being left incomplete. And so, wo apne ko bhi thoda satisfaction dena chahiye. But ye kingdom classification is like, you know, very, very interesting. Importance is zyada very interesting.
मैम आप प्लीज हमें कुछ ऐसा बता सकते हैं, कुछ बुक्स और कुछ ऐसे सोर्सेज जहाँ पे हम इसके बारे में अच्छे से स्टडी कर सकते हैं और हम उसको इम्प्लीमेंट कर सकें अपने प्रैक्टिस में, अपने स्टडीज में? यही जो रेमेडीज बुक्स मैंने बताया ना, कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज पर बने बने हैं, जो सोल ऑफ रेमेडीज है या फिर जॉर्ज मिकुलकॉस का एसेंस ऑफ मटेरिया मेडिका है, सो दैट एसेंस और दैट सोल और द कोर, एवरीबॉडी टॉक्स ऑफ द सेम थिंग, वी जस्ट नीड टू यू नो ओपन आवर माइंड एंड रीड फ्रॉम ऑल द बुक्स एंड रिलेटेड टू ईच अदर. आई फील सारे बुक्स सेम ही बात करते हैं, बट वी अगेन द बुक्स बाय होम्योपैथिक मटेरिया मेडिका, बुक्स बाय कैथरीन होल्डर, वो भी बहुत अच्छी है, इसमें भी बहुत अच्छे से दिया है उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द रेमेडी, तो ये पढ़ सकते हैं. राजन शंकरन सर हैज हिज डिफरेंट बुक्स ऑन मिनरल्स, प्लांट्स, वो भी बहुत, उन्होंने तो बहुत ही ज्यादा अच्छा एलैबोरेट करके बताया विद केसेस एंड विद एवरीथिंग, सो ये बुक्स है, वी कैन स्टडी फ्रॉम दिस बुक्स और रीड फ्रॉम दिस. Next time we note that you also run some courses about this study of fees taking and so we'll talk about it so that students will get the benefit. So yes, we do conduct courses Through the foundation courses jisme hum log ne sare obviously when we were in college, you know, we had every time this in our mind ki ye jo fixed case taking hai na, ye aisa nahi chahiye ki mentals ye physicals le rahe we are coming. We are giving pulsatilla, natremur, lycopodium, इससे ज़्यादा कुछ दे ही नहीं रहे. And these also remedies हैं, कैसे पढ़ेंगे? And you want to be a, you being a homeopath, obviously you have that passion to study homeopathy. तो कुछ अलग वैसे पढ़ते हैं, right? And we have to actually अभी जब हम लोग फिर अभी जब aphorisms read करते हैं ना, then we can relate it well. Then rather than what we study like first year में obviously aphorisms बोला तो ऐसे लगता था कि what is this? And we the language also was very hard to understand, but now if you see what actually aphorism 11 talks or actually what striking symptoms Harriman talks of in aphorism 153, how to implement it now in our case taking is what this thing. So ye hum log ko thoda being students jo hum log ko nahi mila na, to wo in a simple language, basic language hum log ko thoda us pe elaborate karna tha, to case taking acutes ya fir other how to study materia medica repertory, how to come, you know, study materia medica from different angles, ek hi aspects se nahi, and to be open to all the aspects of that particular remedy and learn it from the pathological source ya fir doctor of signature jaisa humne bola ya fir different many other ki wo nature mein kaise hai, mineral properties, everything, and then how to come reach up to that symbol. Obviously it's a process, hum log bhi abhi bhi पढ़ी रहे हैं, we are learning every day, but obviously we have tried to share it in form of the courses with the students also and doctors also. Yes. And ma'am, one last question, ma'am. Ma'am, any health tips for us like budding homeopaths जो हम भी start कर रहे हैं, हमने practice पे clinic पे, तो कुछ आपने बहुत experience किया अच्छा खासा clinic का, तो ma'am कुछ tips हमारे लिए? मैं अभी भी experience ही कर रही हूँ. डोंट बी फिक्स्ड, हम लोग का बाकी के इसके जैसा नहीं है, हम लोग का होम्योपैथी बहुत ज्यादा जितना पढ़ेंगे उतना कम है, बहुत ज्यादा वास्ट है. वी नीड टू फोकस ऑन द साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट, द फिजिकल एस्पेक्ट, द पैथोलॉजिकल एस्पेक्ट एंड आर मटेरिया मेडिका, विच इज वेरी ब्यूटिफुल, आर द मटेरिया मेडिका, द फार्माकोलॉजिकल एस्पेक्ट, द फार्मेसी एस्पेक्ट इज वेरी ब्यूटिफुल. तो ऐसा लगता है कि एवरीथिंग, रीड एवरीथिंग, व्हाट एवर कम्स अक्रॉस, कुछ भी ऐसा नहीं है कि ये क्या बोल रहा है, वो क्या बोल रहा है, ऑब्वियसली देयर आर मेनी थिंग्स गोइंग ऑन इन बिटवीन आल्सो, बट उस पे फोकस करने से अच्छा उनसे क्या अच्छा मिलेगा ना वो ले लो, मुझे यही लगता है. बिकॉज दैट वन इम्पॉर्टेंट थिंग इज ऑल्सो वेरी मच इम्पॉर्टेंट इन आर प्रैक्टिस, ये हम लोग के पेशेंट्स बढ़ने वाले, होम्योपैथी ज्यादा स्प्रेड होने वाला है, रादर देन यू नो यू बीइंग फिक्स्ड एंड ओनली प्रैक्टिसिंग ऑन वन सिंगल, ओनली ऑन द फिजिकल्स या फिर मेंटल्स या फिर सिर्फ रूब्रिक्स ले लो एंड जस्ट जज दैट पेशेंट फ्रॉम व्हाट ही सेइंग, दैट इज एक्सप्लोर द पेशेंट, बी ओपन माइंडेड एंड टेक द होल केस. आई फील केस टेकिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, उससे में ही अपने को रेमेडी मिलती है, सो उस पे नजर अंदाज नहीं करना चाहिए. That is what I have learned and I still, I am doing. So yes, sab dekh lo and acquire that knowledge because we never know ki kahan se kya aur milega apne ko information. So be open to all. That is the only thing I will do.
So yes, ma'am. Thank you so much, ma'am.